आज भी हम दिन भर की कुछ इंटरनेशनल अपडेट के बारे में बात करेंगे। सबसे पहली जो अपडेट है वो है रशिया से। रशिया टू कीप डेवलपिंग न्यूक्लियर वेपन्स, डिफेंस मिनिस्टर से। रक्षा मंत्री ने कहा परमाणु हथियार विकसित करता रहेगा रूस। तो रूस के जो रक्षा मंत्री हैं उन्होंने कहा है कि रूस जो है परमाणु हथियार विकसित करता रहेगा। रशिया विल कंटिन्यू डेवलपिंग इट्स न्यूक्लियर ट्राइड of ballistic missiles, submarines, and strategic bombers because such weapons are the main guarantee of its sovereignty, Defense Minister Sergei Shoigu said on Tuesday. नेक्स्ट जो अपडेट है वो है यूके से। हिस्टोरिक यूके रॉकेट लॉन्च फेज टू रीच ऑर्बिट्स। तो ऐतिहासिक यूके रॉकेट लॉन्च ऑर्बिट तक पहुंचने में विफल। तो एन अटेम्प्ट टू लॉन्च द फर्स्ट रॉकेट इनटू ऑर्बिट फ्रॉम यूके सॉइल एंडेड इन फेलर ऑन ट्यूसडे विद साइंटिस्ट रिपोर्टिंग एन एनोमली एज इट नियर्ड इट्स गोल। तो यूके का जो रॉकेट है वो लॉन्च में क्या हो गया, ऑर्बिट तक पहुंचने में ही विफल हो गया है। नेक्स्ट जो अपडेट है वो है चाइना से। सी जिनपिंग वॉन्ट चाइना ऑफिशियल्स टू अवॉइड कलोजन विद बिग फर्म्स। तो सी जिनपिंग ने चीन के अधिकारियों को बड़ी फर्मों के साथ सांठगांठ से बचने की चेतावनी दी है। नेक्स्ट जो अपडेट है वो भी चाइना से है। फ्रेंड चाइना वॉन्स ऑस्ट्रेलिया बी केयरफुल ऑफ जापान। तो दोस्त चीन की ऑस्ट्रेलिया को चेतावनी, जापान से सावधान। चाइना ऑन ट्यूसडे सेड ऑस्ट्रेलिया शुड रिमेंबर जापान्स वॉर क्राइम्स ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर सेकेंड बिफोर causing up to the regional power. Australia's center-left government has been trying to repair its relationship with China, which soured considerably under the former conservative government, but it has also recently signed a new security pact with China's regional rival Japan, seen as an attempt to limit Beijing muscle in the Pacific region. ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा और ऑस्ट्रेलिया की जो मुद्रा है वो है डॉलर।